नमस्कार दोस्तों, हेल्थ ही हेल्प के पहले कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ मौजूद हैं पल्मोनरी एवं क्रिटिकल केयर मेडिसिन विशेषज्ञ डॉक्टर वेद प्रकाश जी। हम इनसे जानते हैं खर्राटे हमारे जीवन में कितनी समस्याएं पैदा करते हैं, क्या ये जानलेवा है। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में। डॉक्टर साहब, पहला सवाल आपसे, खर्राटे को हम कैसे समझे, ये क्या है? क्या ये कोई बीमारी है या एक आम समस्या है जो किसी को भी होती है, कोई समस्या पैदा नहीं करती? देखिए, आम धारणा यही है कि खर्राटे नॉर्मल हैं, सामान्य हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। खर्राटे आना सामान्य नहीं है, ये एक प्रकार की बीमारी है। और जो हमारा जो श्वास नली है और जो नाक से और पिछला मुंह का हिस्सा है, इसके बीच का जो हिस्सा है जिसको हम गले का हिस्सा कह सकते हैं, ये हिस्सा मस्कुलर स्ट्रक्चर का बना हुआ है, मसल्स से बना हुआ है। और जब आप गहरी नींद में होते हैं या फिर कई सारी वजह से वो हिस्सा कोलैप्स करता है, जब वो कोलैप्स करता है और उसमें से जब एयर पास होती है तब ये आवाज़ खर्राटे वाली आती है। कई बार ये इतने गंभीर होने लगता है कि उसमें एपनिया का स्वरूप ले लेता है, जिसको कि हम लोग स्लीप एपनिया सिंड्रोम भी बोलते हैं। इसमें जब किसी व्यक्ति की आवाज़ मतलब सांस खर्राटे आते आते 10 सेकंड से ज़्यादा देर तक के लिए रुक जाए सांस, तो ये एक एपनिया हुआ। और इस तरह का साइकिल मल्टीपल चलता रहता है और बहुत सारे मरीजों में ये काफ़ी गंभीर स्थितियां उत्पन्न कर रहा है। जी डॉक्टर साहब, कैसे हम समझें कि खर्राटे अब गंभीर स्थिति में पहुंच गया, अब हमें इलाज की ज़रूरत है? नॉर्मली हमारे लाइफ स्टाइल में क्या है कि खर्राटों को हम समझते हैं कि ये कॉमन समस्या है और ये सभी को आती है। बिल्कुल, बहुत अच्छा सवाल आपने किया। जो खर्राटे के साथ साथ एक तो तेज़ी से खर्राटे लेना, ये अकेला ऐसा कारक हो सकता है कि जिससे ब्रेन की जो स्लीप है, माने आप तो सो रहे हैं लेकिन ब्रेन जाग रहा है, तो ऐसी स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं खाली खर्राटे की आवाज़ से। और साथ ही साथ जो सीवियरिटी की जब आपने बात की, तो उसमें जो हमारा ये एपनिया है, जो एक 10 सेकंड तक सांस रुकना या 10 सेकंड से ज़्यादा के लिए, तो ये एक एपनिया हुआ। और 1 घंटे में इसकी जो संख्या है 5 से अगर कम है एपनिया के एपिसोड्स की 1 घंटे में, तो ये एक सामान्य हम लोग मानते हैं। और 5 से 15 तक हम लोग उसको माइल्ड में काउंट करते हैं, और 15 से 30 पर आवर इसको हम लोग मॉडरेट रखते हैं। और बहुत सीवियर स्थिति होती है जब 30 से ज़्यादा संख्या में ये एपनिया के एपिसोड बराबर मरीजों को आते हैं, तो ये एक गंभीर स्थिति हो जाती है। यहाँ पे आपका माइल्ड में तो हम लोग इलाज के लिए लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशंस हैं या और कई तरह के उपाय हैं, वजन कम करना है, तो इन तरह के उपाय को रखते हैं। लेकिन इनमें इंटरवेंशन आवश्यक हो जाता है जो कि 15 से 30 या 30 से ज़्यादा एपनिया के एपिसोड्स होते हैं। या फिर जो मरीज़ सुबह उठ रहे हैं तो उनको सिर दर्द हो रहा है या भूलने की समस्या हो रही है या बार बार मतलब फ्रेश नहीं उठ रहे हैं सुबह और बैठे बैठे नींद आ रही है, टीवी देखते देखते आपने देखा होगा लोग सो जाते हैं, अखबार पढ़ते पढ़ते सो जाते हैं, कहीं जा रहे हैं रास्ते में तो सीट पे गाड़ी में बैठे बैठे सो जाते हैं। तो ये इस तरह की जो सीवियरिटी है, ये इंडिकेट करती है कि कहीं न कहीं ये स्लीप डिप्राइवेशन की स्थिति है। जी डॉक्टर साहब, आपसे हम जानना चाहेंगे, खर्राटों को लेकर के बहुत सारे घरेलू इलाज भी चलते हैं, कोई लहसुन बताता है। हम ये जानना चाहते हैं कि अगर क्या घरेलू उपाय हैं तो वो क्या हैं और कौन से भ्रमित करने वाले ऐसे
नुस्खे चलते हैं जिसको लोगों को बचना चाहिए? बिल्कुल, बहुत अच्छा आपने सवाल किया है। यहाँ हमारे देश में कोई भी मेडिकल की सलाह कहीं भी मिल सकती है आपको। हर घर में घरेलू नुस्खे बहुत प्रचलित हैं, लेकिन जहाँ तक स्लीप एपनिया सिंड्रोम या खर्राटे की बीमारी का सवाल है, इसमें हम लोगों को ये देखना होगा कि ये किस वजह से हो रहा है। इसके कई फैक्टर्स हो सकते हैं। कई लोग हैं जिनकी गर्दन छोटी है और मोटी है। कुछ लोग हैं जिनकी जो ठोडी है, ये चिन, ये पीछे की तरफ धंसी हुई है या छोटी है। या फिर हमारा जो एयरवे, अपर एयरवे है, उसकी बनावट में तालू की और युगला जो बीच में एक है, उसकी बनावट में कुछ एनाटॉमिकल डिफेक्ट है, या इस वजह से है। अगर इन वजहों से हैं तो फिर सर्जिकल करेक्शन की बात होगी कि सर्जरी हम लोगों को करनी पड़ेगी उसकी। दूसरी जो समस्याएं हैं कि जिनमें मोटापा है मरीज को, साथ ही साथ जिनमें डायबिटिक भी हैं और हाइपरटेंसिव हैं। ऐसे मरीजों में जो समस्याएं हैं उनमें ब्लड प्रेशर अगर है तो ब्लड प्रेशर बढ़ने से खर्राटे बढ़ते हैं, और खर्राटे बढ़ने से ब्लड प्रेशर बढ़ता है। तो ये विशियस साइकिल है, और यही साइकिल डायबिटिक जो मरीज हैं उनमें भी देखने को मिला है कि जो शुगर के मरीज हैं वो दवाइयाँ ले रहे हैं, साथ में खर्राटे ले रहे हैं, तो उनकी शुगर कंट्रोल नहीं हो रही है, दवाइयाँ बढ़ती जा रही हैं। मोटापा है वो भी कंट्रोल नहीं हो रहा है, और थकावट, एक्सरसाइज करने के लिए जो एक टॉलरेंस होनी चाहिए उसमें कमी आ रही है। हर वक्त थके होने का, नींद जैसी आते रहना, और ऐसी स्थिति हो जाती है कि काम करने में मन नहीं लगता है, डिप्रेशन का शिकार हो रहा है कोई मरीज। तो ऐसी परिस्थितियों में जो हम इलाज कर रहे हैं वो कॉज का इलाज करना है, कि जैसे हाइपरटेंशन है उसे कंट्रोल करना है, शुगर को कंट्रोल करना है, मोटापे को कंट्रोल करना है। बाकी एक चीज इसमें ड्रामेटिक अंतर आता है कि जैसे ही हम लोग इस खर्राटे को कंट्रोल करते हैं, तब फिर ये शुगर और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में बहुत बड़ी राहत मिलती है। दवाइयाँ जहाँ 2-2, 3-3 दवाइयाँ ले रहे हैं ब्लड प्रेशर या शुगर के लिए, उन मरीजों में हम लोग बहुत अच्छे से कंट्रोल करने लगते हैं और वो दवाइयाँ कम होने लगती हैं जैसे ही खर्राटे को कंट्रोल करते हैं। तो ये कॉज का जो इलाज है वो करना है। दूसरा, हम लोगों को किस तरह की सहूलियत बरतने की ज़रूरत है। जो खर्राटे और स्लीप एपनिया के मरीज हैं, इनमें एक तो कोई अल्कोहल का सेवन नहीं होना चाहिए। नींद की दवाइयाँ लोग खाते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि नींद पूरी नहीं हो रही है, वो उसमें उल्टा असर करती है। तो वो दवाइयों को बिना विशेषज्ञ की सलाह के नहीं लेना चाहिए। तीसरा, जो हमारी दिनचर्या है उसमें चाहे खाने में और सोने में जो अंतर है, समय का कम से कम 2 घंटे का अंतर होना चाहिए। टहलना चाहिए, बिल्कुल नियमित तरीके से व्यायाम करना चाहिए। इस तरह की जो एक दिनचर्या है उसको रिशेड्यूल करते हुए और तनाव रहित, और आप देखेंगे कि जो अपने बेडरूम का जो एक माहौल है वो शांतिपूर्ण होना चाहिए। वहाँ पे कम से कम डिस्टरबेंस होना चाहिए, और जो तनावपूर्ण जिंदगी है उससे छुटकारा पाने के लिए आपको मेडिटेशन है, योगा है, व्यायाम है, ये सब चीज़ों को लगातार करते हुए एक लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन करना होगा। तो ये माइल्ड वाली स्थिति हुई जी। और ये क्या दिल की बीमारियों के लिए भी? बिल्कुल, देखिए, जब हाइपरटेंशन कंट्रोल में नहीं आ रहा है और खर्राटे की बीमारी हाइपरटेंशन से बढ़ रही है, और खर्राटे से हाइपरटेंशन और ज़्यादा एक मैलिग्नेंट रूप ले रहा है और विकराल रूप ले रहा है, तो इसका असर सीधे सीधे आपके हार्ट पे आएगा। दूसरा, साथ ही साथ जो इस तरह के मरीज हैं उनमें डायबिटिक भी हैं और हाइपरटेंसिव भी हैं, और साथ ही साथ मोटापा भी है। इस तरह के जो मरीज हैं उनमें जो हार्ट अटैक हो रहा है
इसकी संख्या काफ़ी ज़्यादा है। और साइलेंट हार्ट अटैक हो रहा है कि मरीज सोते सोते ही जागे नहीं, तो उनमें ये कॉम्प्लिकेट कर रहा है कि ये स्लीप एपनिया सिंड्रोम के साथ में अगर ये तीनों चीज़ें हैं तो फिर बहुत ही जानलेवा ये हो सकता है। जी, एक चीज़ तो हम ये जानेंगे, कॉमन है कि जब खर्राटों के समय ऑक्सीजन की कमी हो जाती है शरीर में, तो ऐसे कौन से उपाय हैं जो हम जनरली उस ऑक्सीजन की कमी को पूरा कर सकते हैं? देखिए, दो बातें हैं। एक तो ऑक्सीजन की कमी की बात है और दूसरी जो समस्या है वो है कि कार्बन डाइऑक्साइड का एक्युमुलेशन। जो कार्बन डाइऑक्साइड शरीर में मात्रा बढ़ रही है, ब्लड में मात्रा बढ़ रही है, उससे आपको हर वक्त नींद जैसी रहेगी आते हुए, आप फ्रेश नहीं होंगे, आपकी मेमोरी कमज़ोर होगी, आपकी जो बांझपन है महिलाओं में वो बढ़ सकता है, पुरुषों में भी शुक्राणु की कमी हो रही है। तो तमाम तरह की समस्याएं हैं। ये एक इतना इम्पोर्टेंट है स्लीप वाला जो एस्पेक्ट है, नींद आना इतना आवश्यक है। जैसे कि आपका रात में आप मोबाइल रिचार्ज पे लगाते हैं, ऐसे ही बिल्कुल बॉडी का रिचार्ज आप समझ लीजिए कि जो स्लीप के दौरान आपकी बॉडी है, ब्रेन है, पूरा सारे ऑर्गन्स के लिए ये रिचार्ज की जैसी स्थिति है। तो अगर ये प्रॉपरली नहीं हो पा रहा है, तो रिचार्ज अगर नहीं होगा तो फिर जो वर्किंग है उस पर पूरा इफेक्ट आएगा और पूरा बॉडी इसमें इफेक्ट होगी। ब्रेन से लेकर के सारे ऑर्गन्स इसमें इफेक्ट होते हैं। तो इस तरह से अगर देखें तो ये बहुत ही गंभीर स्थिति है। हेल्दी रहने के लिए प्रॉपर नींद लेना बहुत आवश्यक है। डॉक्टर साहब, बच्चों में ये समस्या तेजी से बढ़ रही है, इसकी क्या वजह है? देखिए, जो लाइफस्टाइल आप देख रहे हैं, एक तो आइसोलेशन बच्चों का है, दूसरा उनके जो एक एक्टिविटी होनी चाहिए जो स्पोर्ट्स वाला है, अब वो वीडियो गेम में परिवर्तित होता जा रहा है। तीसरी स्थिति ये है कि जहाँ पे हमारे लोग इस तरह का खा रहे हैं खाना जो एक हेल्दी डाइट हो सकती है, ताज़ा डाइट हो सकती है, वहाँ जंक फूड का प्रचलन बढ़ रहा है। तो ये कई सारे कारक हैं जो कि इस तरह की समस्याओं को और बढ़ा रहे हैं। साथ ही साथ कुछ एनाटॉमिकल प्रॉब्लम्स हैं, ओबेसिटी की प्रॉब्लम्स आप अब देख पा रहे होंगे कि बच्चों में मोटापा कितनी तेज़ी से बढ़ रहा है। तो ये कई सारे कारक हैं जो कि बच्चों को भी अफेक्ट कर रहे हैं बराबर तरीके से। जी, इस संबंध में हम जानना चाहते हैं कि खाने पीने को लेकर के क्या परहेज करें या कुछ ऐसी चीज़ें, टिप्स आप हमें बताइए जरूर। देखिए, सामान्य तौर पे जो हम लोगों के यहाँ पे कहा जाता है कि सुबह का जो नाश्ता है वो बिल्कुल किंग साइज होना चाहिए और दोपहर का जो ये लंच है ये बांट के खाना चाहिए और जो डिनर है उसको बिल्कुल बैगर की तरह करने की ज़रूरत है। ये हमारे लोग हमेशा से कहते आए हैं और इसमें एक प्रॉपर गैप की आवश्यकता है। ऐसा नहीं हो कि आपने तुरंत खाना खाया तुरंत सोने चले गए। इससे जो GERD और जो ये एसिडिटी की समस्याएं हैं ये भी बढ़ रही हैं और इससे पूरा जो एयरवे है वो भी अफेक्ट हो रहा है। कहीं ना कहीं सूजन जो एयरवे में बढ़ रही है उसका ये भी कारण है। तो ये कई सारी समस्याएं हैं और जहाँ तक एक इलाज की अगर बात करेंगे, अगर इस तरह के फैक्टर्स नहीं हैं जो मैंने गिनाए, चाहे ब्लड प्रेशर हो, चाहे मोटापा है, चाहे आपका शुगर है या फिर अल्कोहल है या फिर आपकी दवाइयों का सेवन है, अगर ऐसे फैक्टर्स नहीं हैं तो फिर हम लोग जो एक CPAP थेरेपी है या BiPAP थेरेपी है वो एक मशीन हम लोग देते हैं और उसको लगा करके मरीजों को रात भर सोने के लिए कहा जाता है। इसकी जांचों में उसके लिए पहले पुष्टि करने की आवश्यकता है कि पहले हम लोग पॉलीसोमनोग्राफी की जांच करते हैं। उसमें जब उसकी पुष्टि होती है तब हम लोग ये प्रेस्क्राइब करते हैं मशीन लगाने के लिए। उससे आप ऐसा पाएंगे कि जो मरीज़ ने पहली रात जब मशीन लगाई होगी
तो उसे ऐसा लगेगा कि वो पता नहीं दूसरी दुनिया में आ गया, कितने स्ट्रेस में वो जी रहा था, कितनी समस्याएं उसकी खत्म हो गई एक रात में ही। जब एक नॉर्मल नींद उसको मिलती है तो एक बड़ा अंतर उसको महसूस होता है। तो ये बड़ी समस्या है, जनरलाइज प्रॉब्लम है। और जहाँ तक इस समय का सवाल है भारत में, चाहे आप डायबिटीज़ में देख लीजिए तो एक डायबिटीज़ की कैपिटल बन के उभर रहा है, हाइपरटेंशन के लिए कैपिटल बन के उभर रहा है, साथ ही साथ मोटापे की कैपिटल बन के भी उभर रहा है। तो ये तमाम सारे समस्याओं के साथ साथ ये और गंभीर रूप ले रही है। इसलिए आवश्यक है कि अगर आपको हेल्दी रहना है तो भरपूर नींद, जो 6 से 8 घंटे नींद की आवश्यकता है, वो नींद प्रॉपर होनी चाहिए, वो सामान्य होनी चाहिए, खर्राटे रहित होनी चाहिए। और इसी के साथ आप हेल्दी दिनचर्या को आगे बढ़ा सकते हैं, नॉर्मल रह सकते हैं, अच्छा जीवन जी सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, ये थे हमारे साथ डॉक्टर वेद प्रकाश जी। इन्होंने बताया कि खर्राटे हमारे जीवन के लिए कितने अहम है, महत्वपूर्ण है और इससे बचाव के क्या उपाय हैं। मिलते हैं अगले एपिसोड में।